हे गाइस, वेलकम टू कॉम्पिटिटिव पाठशाला। तो कैसे हैं आप सभी लोग। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने बोला था कि मॉडल पैराग्राफ का सीरीज़ हम लोग लेकर आने वाले हैं CHSL और CGL की टाइपिंग के लिए। तो बिल्कुल हम लोग हाजिर हैं आप लोग के लिए वो वीडियो लेकर। और ये अगर आप CHSL का टाइपिंग है या CGL का, आप ये अटैम्प्ट कर सकते हैं। और इसका जो PDF है आपको मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है। और 2 से 3 दिन में आपको जो PDF है इसका मिल जाएगा। लगभग ऐसे 20 से 30 आपको पैसेज मिल जाएंगे जो कि बिल्कुल सेम होंगे जैसा कि आपको टाइपिंग टेस्ट में देखने मिलता है, ठीक है। और यही पैटर्न पूछा जाता है और वही आपको टाइप वगैरह करना पड़ता है। तो सेम फॉर्मेट में आपको मिल जाएंगे जिससे कि आप प्रिंट करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं घर पे, ठीक है। इसके अलावा बेसिक बातें करेंगे जो भी सारी हैं जो कि टाइपिंग में आपको ध्यान में रखना पड़ता है, क्योंकि इतने मेहनत से आपने अगर क्वालिफाई किया है पेपर 1 पेपर 2, और टाइपिंग जो कि आपको भी पता है क्वालिफाइंग नेचर का होता है। तो अगर उसमें थोड़ी सी भी गलती से आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं तो बहुत ही निराशाजनक बात है ये। तो बिल्कुल अच्छे से प्रैक्टिस करते रहिए। और जो भी सारे बातें हैं जो कि वीडियो में बताऊंगा, उसके बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। जैसे कि सॉफ्टवेयर किस सॉफ्टवेयर पे वहाँ पे टेस्ट होता है, ठीक है। इंग्लिश में आपने डिस्क्रिप्टिव दिया तो हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं या नहीं, या फिर हिंदी में डिस्क्रिप्टिव दिया है तो इंग्लिश में टाइपिंग कर सकते नहीं, या फिर आप किस सॉफ्टवेयर पे प्रैक्टिस कर सकते हैं, अच्छा कहाँ पर स्पीड अच्छा होगा आपका, ठीक है। इसके अलावा भी जो सारी बातें हैं वो वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो पैसेज के बारे में बात करने से पहले जो थोड़ी सी बेसिक बातें हैं कि क्या स्पीड वगैरह मांगी जाती है, क्या की डिप्रेशन होना चाहिए, ठीक है। तो वो सब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो टेस्ट होता है, मतलब टेस्ट जिसको बोलते हैं, या फिर टैक्स असिस्टेंट का, उसका टाइपिंग बिल्कुल सेम होता है। क्वालिफाइंग नेचर होता है, आपको भी पता होगा। इसमें की डिप्रेशन 8000 पर घंटा आपको चाहिए, यानी कि 27 वर्ड पर मिनट, ठीक है। 27 वर्ड पर मिनट। और इसमें टेस्ट के लिए आपको 15 मिनट दिया जाता है, ठीक है। और उसमें स्ट्रोक्स कितने करने हैं आपको, यानी कि टोटल कितने वर्ड की डिप्रेशन रहना चाहिए इस 15 मिनट में, तो 2000 से लेकर 2200 तक, ठीक है। 2000 से एक भी वर्ड या फिर एक भी अल्फ़ाबेट कम हुआ तो आपको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, ठीक है। हालांकि आप 2000 कीजिए, उसमें भले ही आपकी कोई मिस्टेक्स वगैरह हो रहे हैं तो उसमें थोड़ी सी छूट दी जाती है, लेकिन आपको 2000 करने ही है, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें पोस्टल असिस्टेंट हो गया, LDC हो गया, या फिर कोड क्लर्क हो गया, तो इसमें आपका जो स्पीड है वो थोड़ा ज़्यादा चाहिए। इसमें इंग्लिश में आपका 35 वर्ड पर मिनट और हिंदी में आपका 30 वर्ड पर मिनट लगता है, ठीक है। की डिप्रेशन 1 घंटे में आपका 10,500 होना चाहिए। 10 मिनट का आपको टाइम दिया जाता है। 10 मिनट में आपको 1750 स्ट्रोक्स करने हैं, यानी कि उस 10 मिनट में 1750 अल्फ़ाबेट, जो भी सेमी कॉलम, कॉलम, फुल स्टॉप, अल्फ़ाबेट, न्यूमेरिकल्स, ठीक है, जो भी नंबर वगैरह दिए हैं वो सब करके मिला के आपको इतने बार आपकी उंगलियां पढ़नी ही चाहिए। और उसमें जो भी गलतियां होती हैं उसमें भी आपको थोड़ा सा छूट दिया जाता है, ठीक है। और वो कैटेगरी वाइज है, जैसे कि देखिए आपका जनरल हो गया। जनरल के लिए 7% है छूट, यानी कि 7% आप मिस्टेक कर सकते हैं। 1750 अगर टोटल अल्फ़ाबेट वगैरह या फिर जो भी बोल सकते हैं स्ट्रोक्स है, तो उसमें 7% आप गलती कर सकते हैं, उतना आपको माफ़ी दिया जाएगा। इसके बाद बाकी कैटेगरीज़ के लिए वो छूट 10% है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब आते हैं पैसेज पे, ठीक है। तो पैसेज पे आप देख सकते हैं यहाँ पर स्पेस है, लेकिन एक स्पेस नहीं है, यहाँ पर डबल स्पेस है। तो आपको क्या करना है, सिंगल टैब, मतलब एक बार टैब आपको यूज़ करना है। और CHSL का जो टाइपिंग होता है जनरली उतना टफ होता नहीं है, ठीक है। अगर आपने प्रॉपरली जो प्रैक्टिस किया है तो आप बिल्कुल करेक्ट करके आएंगे। अगर आप देखिए, अगर आप टाइपिंग मास्टर से प्रैक्टिस कर रहे हैं और वहाँ पे अगर आपकी स्पीड 28 से 30 जा रही है, ठीक है, 28 से 30 जा रही है, तो आप बिल्कुल वहाँ पे सही कर कर आएंगे, आप बिल्कुल क्वालिफाई कर जाएंगे। क्योंकि वहाँ पे जो आपको पैसेज दिया जाता है वो जनरली उतना टफ़ वर्ड उसमें नहीं डाला जाता है, और उसमें आपको स्पेशल कैरेक्टर वगैरह भी नहीं मिलते हैं जो कि एक पैसेज को टफ़ बनाते हैं। उसके बाद पैसेज पे हम लोग देखते हैं, देखिए यहाँ पे आपको सिंगल टैब यूज़ करना है। यहाँ पे देखिए आपको लगता होगा कि यहाँ पर एंटर है, लेकिन यहाँ पे एंटर नहीं है। वहाँ पे जब आप टाइप कीजिएगा, ऐसे जब आप टाइप करते जा रहे हैं तो जब वो ख़त्म होगा वो रो, तो सीधे वो एंटर खुद पे हो जाएगा। लेकिन हाँ, जहाँ पर आपको दिख रहा है पैराग्राफ चेंज है, ठीक है, यहाँ पे पैराग्राफ चेंज है, तो यहाँ पे आपको एंटर दबाना है, ठीक है, एंटर प्रेस करना है। उसके बाद फिर एक टैब यूज़ करना है, देखिए यहाँ पे फिर एक टैब आपको यूज़ करना है,
ठीक है। फिर देखिए पैरा यहाँ पे चेंज हुआ है, फिर यहाँ पे इंटर, यानी कि जहाँ पे पैराग्राफ चेंज हुआ है वहीं पे इंटर दबा के अगर टैब यूज़ हुआ है तो वहाँ पे आपको टैब यूज़ करना है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका वर्ड काउंट दिखा रहा है यहाँ पर, ठीक है, कि आपका इतना इतना वर्ड होते जा रहा है। और मैंने कि आपको पहले ही बता दिया कि आपका जैसे LDC हो गया, पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट में उस आपका 35 स्पीड होना चाहिए। ठीक है, तो आप टारगेट लेके चलिएगा। ये जो भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा PDF, उसको ज़ेरॉक्स मतलब प्रिंट करवा के उसको टारगेट कीजिएगा कि 8 से 9 मिनट में करने का। ठीक है, 8 से 9 मिनट में अगर आप कर दे रहे हैं तो वहाँ पे आप आराम से कर दीजिएगा। ठीक है, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा सा नर्वसनेस वगैरह रहता है। मैं आपको बता दूँ वहाँ पे आपको 5 मिनट का टाइम भी दिया जाता है पहले। इसमें आपको चेक करना रहता है कि जो भी कीज़ वगैरह हैं, चाहे आपका नंबर हो गया, ठीक है, या फिर कैप्स लॉक वगैरह हो गया, शिफ्ट, वो सब सही से काम कर रहा है नहीं कर रहा है, तो वो सब आपको चेक करने के लिए 5 मिनट का टाइम दिया जाता है। ठीक है, और ये आपको ध्यान में रखना है, LDC के लिए आपको 10 मिनट दिया जाता है। ठीक है, और DEO के लिए 15 मिनट दिया जाता है। DEO में स्पीड भी कम है 27, और LDC में स्पीड भी ज़्यादा है 35। ठीक है, LDC हो गया आपका पोस्टल असिस्टेंट या फिर सॉर्टिंग असिस्टेंट या फिर कोड कलर का भी जो होता है। ठीक है, तो ये है। और इसी तरह बहुत सारे पैसेज हैं जो कि हमने बना रहे हैं, जो हमारी टीम बना रही है, जिससे कि आपको हेल्प मिल सके और आपकी जो टाइपिंग है वो और भी स्मूथ और सही हो सके। तो बहुत अच्छे से टाइपिंग ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इतने करीब आने के बाद अगर आप थोड़ी सी भी मिस्टेक करते हैं तो बहुत ही निराशाजनक बात है ये। और बात करें तो वहाँ पे देखिए बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि वहाँ पे किस सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग, तो वहाँ पे उनका NIC का सॉफ्टवेयर होता है, वहाँ पे वो लोग टाइपिंग टेस्ट लेते हैं। ठीक है, उसका डिस्क्रिप्टिव अगर आप हिंदी में दिए हैं तो आप इंग्लिश में टाइपिंग कर सकते हैं, अगर आपने इंग्लिश में दिया तो हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं, ऐसी कोई भी बात नहीं है। ठीक है, तो ये आपको दिमाग में नहीं रखना है। और आपको किस सॉफ्टवेयर पे करना है, देखिए आप टाइपिंग मास्टर पे भी कर सकते हैं। ठीक है, आपको अगर अच्छा स्पीड चाहिए, अगर कम टाइम में आपको अच्छा स्पीड वगैरह चाहिए तो आप राटा टाइप पे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये भी एक सॉफ्टवेयर है, आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, नहीं तो अगर आप जिससे कर रहे हैं वहीं से कीजिए। ठीक है, और जनरली अगर हम लोग बात करें आपकी इसमें टाइमिंग मास्टर में, तो उसकी थोड़ी सी जो लेसन्स वगैरह होते हैं वो थोड़े टफ़ होते हैं। तो अगर आप वहाँ पे 28 से 30 का स्पीड मार रहे हैं तो आप आराम से क्वालिफाई कर जाइएगा। तो इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट है, ठीक है, तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, या फिर टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो जुड़िए, क्योंकि 2 से 3 दिन में आपको जो PDF है इसका दे दिया जाएगा। अगर आपकी टाइपिंग है, चाहे आप CHSL में टाइपिंग देने वाले या फिर CGL में, आप अटैम्प्ट कर सकते हैं इसको। ठीक है, तो अभी तक के लिए इतना ही फ्रेंड्स, और मिलते हैं दूसरे सीरीज़ के साथ। और जो भी सारी सीरीज़ आएंगी, जो भी सारे पैसेज आपको देखने को मिलेंगे, उन सभी का PDF आपको मिल जाएगा। मैं बार बार कह रहा हूँ, आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, 2 से 3 दिन में आपको PDF वहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। ठीक है, तो अभी तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।